हेलो स्टूडेंट्स, वेलकम टू ग्रेड अप, इंडियाज बिगेस्ट ई लर्निंग प्लेटफॉर्म. दिस इज सूरज गोपी. आई वेलकम यू ऑल टू दिस वेरी इंपॉर्टेंट डिस्कशन ऑफ थ्योरी ऑफ मशीन्स सॉल्यूशन ऑफ गेट 2021. ओके, सो इन दिस वीडियो आई एम गोना शेयर विद यू द कंप्लीट डिटेल्ड डिस्कशन ऑफ थ्योरी ऑफ मशीन्स, द क्वेश्चन विच वर आस्क्ड इन गेट 2021 इन द मॉर्निंग एंड इन द आफ्टरनून सेशन. यू विल बी गेटिंग द एवरी डिटेल्ड वीडियो सॉल्यूशन ऑफ दिस पर्टिकुलर सब्जेक्ट ऑफ थ्योरी ऑफ मशीन. ओके, सो आई होप सो एवरी वन इज फाइन और सभी लोग को ऑडियो और वीडियो में कोई दिक्कत नहीं है. तो स्टार्ट करते हैं हमारा आज का सेशन जो कि है सोल्यूशन ऑफ थ्योरी मशीन ऑफ गेट 2021. ओके, सो लेट मी क्विकली स्टार्ट विद द सेशन. बिफोर दैट लेट मी इंट्रोड्यूस अबाउट माई सेल्फ. माई नेम इज सूरज गोपी एंड आई हैव मोर देन 5 years of teaching experience. Master in Thermal Science, Mentor 50,000 aspirant for GATE, ESE and SSCJ. Expertise in mechanics, thermal applied, heat transfer, industrial and theory of machine. Okay, and before starting with the solution, मैं आपको एक चीज शेयर करना चाहता हूँ. Post gate guidance every day at 7 PM on grade up. ठीक है, तो आप रोज 7 बजे grade up के साथ जुड़िए और आपको post gate, क्योंकि this is very important. Only giving gate does not solve the purpose, because gate के बाद आपको क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए, you should be having a proper path. ठीक है, तो उसके लिए we are having every day at 7 PM you'll be having post gate guidance series. चलिए तो start करते हैं. Shift 1, shift 2 सभी questions के बारे में बात करेंगे. पहले shift 1 questions के बारे में discuss करेंगे. So this question is from shift 1. This question is from shift 1 of theory of machine. The question is, consider a single degree of freedom system comprising of mass m supported on a spring and dashboard as shown in the figure. If the amplitude of free vibration response reduces from 8 mm to 1.5 mm in 3 cycles, the damping ratio of the system is. Basically, आपको directly पूछा गया है zeta की value. ठीक है, आपको damping ratio की value पूछा गया है और amplitude का ratio given है, that is let us say 3 cycles है. So definitely they are giving as x naught by x3 value is given. ठीक है, ये आपको x naught by x3 value given है, that is 8 by 1.5. आपको क्या निकालना है, ये आपको calculate the damping ratio. Fine, simple सा question है. अब first of all what will be using the amplitude ratios question. आपको पता है x naught by x1 is equal to x1 by x2 is equal to x2 by x3 is equal to so on, it is equal to e to the power डेल्टा, एंड डेल्टा इज लॉगरिथमिक डिक्रीमेंट. ठीक है, तो इसको मैं क्या लिख सकता हूं, दिस विल बी रिटन एज, आई कैन राइट दिस एज एक्स नॉट बाय एक्स वन इंटू एक्स वन बाय एक्स टू इंटू एक्स टू बाय एक्स थ्री. दिस इज इक्वल टू 8 बाय 1.5. ओके, सो आई कैन राइट दिस एज ई टू द पावर 3 डेल्टा इज इक्वल टू 8 डिवाइड बाय 1.5. So from here I'll be getting the value of delta as delta is equal to 3 delta is equal to ln 8 by 1.5 and ultimately I'm getting the value of delta is equal to 0.558. ठीक है, आपको delta value आएगा, that is logarithmic decrement will be equal to 0.558. अब question में delta नहीं पूछा, question में पूछा है zeta, that is damping ratio. They are asking the वैल्यू ऑफ डैम्पिंग रेशियो. ठीक है, तो कैसे करें, एक सिंपल सा फॉर्मूला है, डेल्टा इज इक्वल टू 2π zeta² अपॉन अंडर रूट ऑफ 1 - zeta² इसमें डेल्टा की वैल्यू ऑलरेडी वी हैव कैलकुलेटेड एज 0.558, सो वी विल बी यूजिंग दिस फॉर्मूला 0.558 इज इक्वल टू 2π zeta² अपॉन अंडर रूट ऑफ 1 - zeta² solve it, you will be getting zeta is equal to 0.088. simple calculation, thoda lengthy tha but simple formula tha. So your final answer 3 decimal place tak aapko nikalna hai, so it will be 0.088 is the correct answer. This was a question from shift 1 jo ki theory machines mein pucha gaya tha. Theek hai, chaliye let's go for the question number 2 of the shift 1. It's again from the shift 1. Theek hai, I'll be discussing all the questions from both the shift, that is shift 1 and shift 2. Second question, balancing ka question hai. Consider a reciprocating engine with crank radius R and a connecting rod of L. The secondary unbalanced force for this case is equivalent to primary unbalanced force due to virtual crank off.
नाउ इसमें आपको क्या करना है, यू हैव टू डायरेक्टली को रिलेट द फॉर्मूला. आपके पास सेकेंडरी अनबैलेंस फोर्स का फॉर्मूला आपको पता है. व्हाट इज सेकेंडरी अनबैलेंस फोर्स? सेकेंडरी अनबैलेंस फोर्स, सेकेंडरी अनबैलेंस फोर्स, लेट अस से इट इज एफ एस यू एन इज इक्वल टू एम इंटू आर बाय 4 n इंटू 2 ओमेगा होल स्क्वायर कॉस 2 थीटा. दिस इज द फॉर्मूला, ठीक है. एंड आई कैन से दिस इज इक्वल टू एम इंटू कैपिटल आर इंटू आई कैन से ओमेगा डैश ओमेगा ऑफ सेकेंडरी स्क्वायर इंटू कॉस ऑफ 2 थीटा. सो आई कैन से व्हाट इज द रेडियस, रेडियस वर्चुअल रेडियस दैट इज कैपिटल आर दैट इज इक्वल टू आर बाय 4 n, ठीक है. n क्या होता है? n इज ऑब्लिक्विटी रेशियो, n इज ऑब्लिक्विटी रेशियो एंड दैट इज इक्वल टू l बाय आर. सो व्हेन यू पुट द वैल्यू ऑफ n इज इक्वल टू l बाय आर, यू विल बी गेटिंग आर स्क्वायर बाय 4 l, आर स्क्वायर बाय 4 l, ठीक है. फाइन, आर स्क्वायर बाय 4 l आई कैन राइट इट एज आर सेकेंडरी, दिस इज कैपिटल आर क्योंकि हमारे क्वेश्चन में कैपिटल आर गिवन है, ठीक है. सो दैट यू आर नॉट हैविंग एनी कंफ्यूजन. सो दिस इज एल बाय आर रेशियो, सो दिस इज कैपिटल आर स्क्वायर बाय 4 l. सो ऑप्शन डी इज द करेक्ट आंसर. बट हमें क्वेश्चन में दोनों चीज पूछा है, ओमेगा ऑल्सो. सो ओमेगा ऑफ द सेकेंडरी, सेकेंडरी हमारा 2 ओमेगा से घूमता है. वी नो दैट द वर्चुअल क्रैंक, वर्चुअल क्रैंक द एंगुलर वेलोसिटी, एंगुलर वेलोसिटी इज बेसिकली इक्वल टू ट्वाइस ऑफ ओमेगा, दैट इज इट विल बी ट्वाइस ऑफ क्रैंक, ट्वाइस ऑफ क्रैंक रोटेशन, ठीक है. सो दैट इज वाई अवर करेक्ट आंसर विल बी ऑप्शन डी, दैट इज आर स्क्वायर बाय 4 l एट ट्वाइस द इंजन स्पीड. इंजन कितने स्पीड से घूमेगा? दैट विल बी ट्वाइस द इंजन स्पीड विल बी द रोटेशन ऑफ द वर्चुअल क्रैंक, ठीक है. सो इन दिस केस बहुत इजी क्वेश्चन था आपका बैलेंसिंग से, ठीक है. नाउ लेट्स गो फॉर द नेक्स्ट प्रॉब्लम, क्वेश्चन नंबर 3 फ्रॉम थ्योरी ऑफ मशीन, अगेन फ्रॉम शिफ्ट 1. अब नॉर्मली अगर मैं बात करूं, इफ आई से फ्रॉम गेट परस्पेक्टिव, देयर नॉर्मली देयर आस्किंग क्रैंक एंड स्लॉटेड लिवर क्विक रिटर्न मोशन मैकेनिज्म, ठीक है. बट दिस ईयर दे हैव आस्क्ड फ्रॉम विटवर्ड, तो ज्यादा कुछ डिफरेंस नहीं है, इट्स बेसिकली डायरेक्ट अप्रोच. अगर मैं विटवर्ड को डायरेक्ट डायग्राम बनाऊं, बिकॉज क्रैंक इज फिक्स, विटवर्ड में आपको पता होगा क्रैंक इज फिक्स, दिस दिस इज ए, दिस इज ओ, फाइन. लेट मी टेक दिस एज पी. सो डेफिनेटली इफ आई ड्रॉ अ सर्कल, ठीक है, इफ आई ड्रॉ अ सर्कल, दिस कंप्लीट एंगल इज अ रिटर्न स्ट्रोक विच इज एल्फा, ओके, एंड दिस स्मॉलर एंगल विल बी एल्फा बाई 2 एंड दिस कंप्लीट एंगल विल बी बीटा. तो आपको क्या निकालना है? इफ यू कैलकुलेट द वैल्यू ऑफ एल्फा, बिकॉज यू हैव टू कैलकुलेट रिटर्न रेशियो, क्विक रिटर्न रेशियो दैट इज इक्वल टू कटिंग स्ट्रोक बाय द रिटर्न स्ट्रोक. कटिंग स्ट्रोक इज बेसिकली डिवाइडेड बाय बीटा एंड रिटर्न स्ट्रोक इज एल्फा. सो बाय एनी हाउ अगर मैं एल्फा की वैल्यू निकाल लेता हूं, एल्फा प्लस बीटा इज इक्वल टू 360. नाउ इफ यू टेक ट्राइंगल, इफ यू टेक ट्राइंगल, लेट मी हाइड माई स्क्रीन. If you take triangle AOP, I can say cos alpha by 2 is equal to OA by OP. Question में OA और OP की value directly given है, that is 150 and 300. This is 150 divided by 300. So alpha by 2 is equal to 2. ठीक है, cos alpha by 2 is equal to 2. ये देखिए, cos alpha by 2 is equal to सॉरी 1/2 इज इक्वल टू 1/2, राइट, 1/2, और 60 डिग्री पे होता, दैट मीन्स योर अल्फा इज इक्वल टू 120 डिग्री. इफ अल्फा इक्वल टू 120, आई नो दैट अल्फा प्लस बीटा इज इक्वल टू 360 डिग्री. सो फ्रॉम हेयर आई कैन से बीटा इज इक्वल टू 240 डिग्री. सो क्विक रिटर्न रेशियो, क्विक रिटर्न रेशियो विल बी इक्वल टू बीटा बाय अल्फा, दिस इज इक्वल टू 240 by 120, which is equal to 2. So your final answer for the quick return ratio for the Whitworth mechanism will be 2. So your final answer will be 2. ठीक है, simple question था. Fine. The other parameters जैसे आपको AR का given है और RS भी given, that is only for confusion.
क्योंकि हमेशा याद रखिए, विटवर्ट में हमेशा दो सर्कल बनते हैं, इफ यू रिमेम्बर, एक होता है बिगर सर्कल, ठीक है, एक होता है स्मॉलर सर्कल, एंड वी आर ऑलवेज बॉदर्ड अबाउट द बिगर सर्कल. हम जब भी कैलकुलेशन करते हैं, वी आर टेकिंग फॉर द बिगर सर्कल ओनली. ये जो आपको बिगर, ये आपका सेंटर है और ओपी है, फाइन. द सर्कल विच वी आर मेकिंग दिस बिगर सर्कल, इसी से हमें कैलकुलेशन करना पड़ता है, फाइन. क्योंकि दिस प्रॉब्लम इज नॉट कमिंग इन क्रैंक स्लॉटेड, क्योंकि क्रैंक स्लॉट में एक ही सर्कल बनता है. मतलब इनवर्ट वर्ड वी आर हैविंग टू सर्कल्स, इनवर्ट वर्ड वी आर हैविंग टू सर्कल, एंड वी ऑलवेज डू कैलकुलेशन फॉर द बिगर सर्कल ओनली. ठीक है, तो वहां से हमने क्विक रिटर्न रेशियो का वैल्यू निकाल लिया, दैट इज कमिंग आउट टू बी 2. चलिए अगला क्वेश्चन करते हैं, अगेन फ्रॉम शिफ्ट 1. बहुत ही अच्छा क्वेश्चन था ये, दिस इज फ्रॉम शिफ्ट 1. दिस क्वेश्चन वॉज फ्रॉम शिफ्ट 1, फाइन. अ टैप्ड वॉल मैकेनिज्म इन एन आईसी इंजन कंप्राइजेस ऑफ अ रॉकर आर्म, ठीक है, रॉकर आर्म मैकेनिज्म है जिसमें आर्म ए बी सी गिवन है, इट इज हिंज एट पॉइंट बी, और द रॉकर इज अज्यूम टू बी रिजिड एंड ऑसिलेट्स अबाउट पॉइंट बी. अच्छा, बेसिकली क्या है, आपके पास ये रॉड है, ये आपका ऐसे ऑसिलेट कर रहा है. द मास मोमेंट ऑफ इनर्शिया ऑफ दिस रॉकर इज, तो इस बेसिकली इस कंप्लीट रॉकर जो आर्म है, उसका जो आपका मोमेंट ऑफ इनर्शिया है, दैट इज इक्वल टू 10^-4 kg m², kg m². डायमेंशन ए आपको गिवन है 3.5 cm, बी आपको गिवन है 2.5 cm, पुश रॉड पुशेज द रॉकर एट लोकेशन ए एंड मूव वर्टिकली बाय कैम द रोटेट्स एट आर एन एन आरपीएम, ठीक है. द पुश रॉड इज एज्यूम मासलेस, ठीक है, पुश रॉड को हमने मासलेस मान लिया, बट उसका स्टिफनेस गिवन है, दैट इज 15 न्यूटन पर mm, 15 न्यूटन पर mm, दिस इज द स्टिफनेस ऑफ द पुश रॉड. तो आपका के ऑफ रॉड गिवन है, दैट इज इक्वल टू एमएम को हम कन्वर्ट करेंगे मीटर में, दिस विल बी 15,000 न्यूटन पर मीटर. अदर एंड एच सी, सी पे क्या है, आपका एक स्प्रिंग कनेक्टेड है एंड अगेंस्ट अस अगेंस्ट वॉल, ठीक है, विच इज हैविंग अ स्टिफनेस ऑफ 10. सो के ऑफ स्प्रिंग इज इक्वल टू 10,000 न्यूटन पर मीटर. द वॉल्व इज एज्यूम टू बी मासलेस एंड रिजिड, द रेजोनेंस इन द आर्म अकर्स विद द कैमशाफ्ट. सो बेसिकली आपको निकालना है इस कंप्लीट सिस्टम का नेचुरल फ्रीक्वेंसी ऑफ वाइब्रेशन ओमेगा एन. आपको ओमेगा एन निकालना है इस पर्टिकुलर क्वेश्चन का. क्योंकि रेजोनेंस कब होता है, व्हेन ओमेगा इज इक्वल टू ओमेगा एन, व्हेन ओमेगा इज इक्वल टू ओमेगा एन, वही तो आपका कंडीशन है रेजोनेंस का, दैट इज अ कंडीशन ऑफ रेजोनेंस, ठीक है, फाइन. सो इन दिस पर्टिकुलर प्रॉब्लम यू हैव टू कैलकुलेट द वैल्यू ऑफ ओमेगा एन, कैसे करें. चलिए एक काम करते हैं, इस क्वेश्चन को थोड़ा अलग तरीके से समझते हैं. अगर मैं एक रॉड लूं, मासलेस रॉड, और एक पॉइंट बी पे हिंच कर दिया, दिस इज पॉइंट ए, दिस इज पॉइंट बी, फाइन, और दोनों तरफ मैंने लगा दिया स्प्रिंग, दोनों तरफ मैंने लगा दिया स्प्रिंग, और यहां पर है आपका के ऑफ रॉड और यहां पर है के ऑफ स्प्रिंग, ठीक है. अगर मैं हल्का सा डिफ्लेक्शन दू, इफ आई गिव इनिशियल डिफ्लेक्शन ऑफ थीटा, अब आपको आ रहा होगा समझ, सर क्या कर रहे हैं. इफ आई गिव एन इनिशियल डिफ्लेक्शन ऑफ थीटा, मान लीजिए ये आपका इनिशियल डिफ्लेक्शन थीटा है, यहां पर भी थीटा होगा, यहां पर भी थीटा होगा, ये डायमेंशन है ए, ये डायमेंशन है बी, फाइन. तो आप कैसे करेंगे, जब आप स्प्रिंग को खींचोगे तो स्प्रिंग इस तरफ फोर्स लगाएगा, डेफिनेटली द स्प्रिंग विल ट्राई टू मे अप्लाई अ फोर्स इन दिस डायरेक्शन एंड दैट विल बी लेट अस से दिस इज F1, और ये स्प्रिंग आपको लगाएगा ऊपर की तरफ फोर्स, दैट इज F2, फाइन. तो मुझे अगर F1 और F2 निकालना है, कैसे निकालेंगे, स्प्रिंग कॉन्स्टेंट इंटू डिफ्लेक्शन, कितना डिफ्लेक्शन होगा, ये जो आपका हाइट है ये डिफ्लेक्शन होगा, एंड वॉट इज दिस हाइट माई डियर फ्रेंड, ये ए है, ये हो जाएगा ए साइन थीटा, मतलब ए थीटा. सो आई कैन से द स्प्रिंग फोर्स विच इज एक्टिंग इन द डाउनवर्ड डायरेक्शन. तो अगर मैं एक और डायग्राम बनाऊं, समथिंग लाइक दिस, समथिंग लाइक दिस, दिस इज थीटा एंड दिस इज ऑल्सो थीटा, ओके, एंड इफ आई अप्लाई अ फोर्स दैट विल बी इक्वल टू के ऑफ रॉड इन टू ए थीटा, ठीक है, ये आपका फोर्स होगा, और इस केस में जो आपका फोर्स होगा, लेट मी यूज अनदर कलर,
मी यूज अनदर कलर, ये देखिए इजी क्वेश्चन है. ओनली द लैंग्वेज इज डिफरेंट बट द बेसिक कंसेप्ट. देखो तभी मैं आपको बोला आईआईटी बॉम्बे दे आर आस्किंग द क्वेश्चन. दिस इज ए, दिस इज बी, दिस विल बी बी थीटा, बी थीटा फोर्स. ठीक है, अब क्या करेंगे, विल बी अप्लाइंग अ टॉर्क मेथड. वी आर अप्लाइंग अ टॉर्क मेथड. ठीक है, विल बी अप्लाइंग द टॉर्क मेथड. तो आई कैन से डायरेक्टली आई थीटा डबल डॉट प्लस के ऑफ रॉड इंटू ए थीटा इंटू ए प्लस के ऑफ स्प्रिंग इंटू बी थीटा इंटू बी इंटू बी इज इक्वल टू जीरो. फाइन, क्लियर. सो आई थीटा डबल डॉट प्लस के ऑफ रॉड ए स्क्वायर प्लस के ऑफ स्प्रिंग बी स्क्वायर इंटू थीटा इक्वल टू जीरो. और आई कैन से थीटा डबल डॉट प्लस के ऑफ रॉड इंटू ए स्क्वायर प्लस के ऑफ स्प्रिंग इंटू बी स्क्वायर डिवाइडेड बाय आई इंटू थीटा इज इक्वल टू जीरो. नाउ कंपेयरिंग दिस इक्वेशन विद अ वेरी फेमस एक्सप्रेशन दैट इज थीटा डबल डॉट प्लस ओमेगा एन स्क्वायर इंटू थीटा इक्वल टू जीरो. सो फ्रॉम हियर आपका ओमेगा कितना आया, ओमेगा इज इक्वल टू ओमेगा एन इज इक्वल टू अंडर रूट ऑफ के ऑफ रॉड, के कुछ अजीब सा लिखा है, के ऑफ रॉड, के ऑफ रॉड इंटू ए स्क्वायर प्लस के ऑफ स्प्रिंग इंटू बी स्क्वायर डिवाइडेड बाय आई, डिवाइडेड बाय आई. बस आपको सब प्लेस करना है वैल्यूज. के ऑफ स्प्रिंग गिवन है, रॉड 1500 है, आपको लिख लेता हूं गिवन डाटा. के ऑफ रॉड इज इक्वल टू 15,000 न्यूटन पर मीटर, के ऑफ स्प्रिंग इज इक्वल टू 10,000 न्यूटन पर मीटर, ए इज इक्वल टू व्हाट इज द वैल्यू ऑफ ए, यू आर गेटिंग 3.5 सेंटीमीटर, तो 0.035 मीटर. और b इज इक्वल टू 0.0, बी इज वैल्यू ऑफ b इज 2.5 सेंटीमीटर, 25 मीटर. तो व्हेन यू प्लेस दिस वैल्यू यू विल बी गेटिंग rpm, सॉरी ओमेगा n इज इक्वल टू, लेट मी हैंड माय स्क्रीन. ओमेगा n आपका आएगा अप्रोक्सीमेटली 496.235 रेडियन पर सेकेंड. ठीक है, रेडियन पर सेकेंड. और i आपको गिवन है 10 to the power -4 kg meter square. ठीक है, this is given. So in the question you have to calculate the value of n. आपको n निकालना है in rpm. ठीक है, तो n is equal to omega n into 60 divided by 2 pi. So when you solve it you will be getting approximately 4738.7 rpm, or approximately your answer will be 4739 rpm. ठीक है, सो लेट्स चेक व्हाट इज द करेक्ट आंसर फॉर दिस. 4739, ऑप्शन ए इज योर करेक्ट आंसर. ठीक है, ऑप्शन ए इज योर करेक्ट आंसर. सो वेरी इंटरेस्टिंग क्वेश्चन फ्रॉम थ्योरी ऑफ मशीन. एक्चुअली व्हाट दे हैव यूज, सम स्टूडेंट्स बाय लुकिंग एट द लेंथ ऑफ द प्रॉब्लम उन्होंने ये क्वेश्चन छोड़ दिया. मोर देन 80% स्टूडेंट्स हैव लेफ्ट आउट दिस प्रॉब्लम एंड दिस क्वेश्चन इज वेरी इजी इफ यू नो द बेसिक कंसेप्ट. सिंपल रॉड को आपने हल्का से डिफ्लेक्शन दिया तो वाइब्रेशन का क्वेश्चन बन गया. फाइन, एंड यू हैव कैलकुलेट द वैल्यू ऑफ ओमेगा. चलिए नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन. ये भी बहुत ही अच्छा क्वेश्चन था, बहुत बच्चे इसमें कंफ्यूज थे, बट अगर आप ध्यान से पढ़ेंगे इट्स वेरी इजी क्वेश्चन. फिगर शोन इन अरेंजमेंट हैव अ हैवी प्रोपेलर शाफ्ट इन अ शिप. द कंबाइंड पोलर मूवमेंट ऑफ इनर्शिया ऑफ द प्रोपेलर एंड द शाफ्ट इज 100 kg मीटर स्क्वायर, इट इज मीटर स्क्वायर. ओके, द प्रोपेलर रोटेट्स एट ओमेगा इज इक्वल टू, ओमेगा इज इक्वल टू 12 रेडियन पर सेकेंड. द वेव एक्टिंग शिप शिप होल इंड्यूसेस रोलिंग मोशन. एक्चुअली क्या है, वी आर हैविंग अ रोलिंग मोशन. और अगर आप ध्यान दीजिए प्रोपेलर का एक्सिस क्या है, दिस इज द प्रोपेलर एक्सिस दैट इज जेड एक्सिस, एंड योर हैविंग अ रोलिंग मोशन. एंड वी नो दैट फॉर रोलिंग मोशन, फॉर रोलिंग मोशन योर जायरोस्कोपिक जायरोस्कोपिक इफेक्ट और मोमेंट और कपल इज इक्वल टू जीरो. क्यों जीरो होता है, बिकॉज ओमेगा एंड ओमेगा पी आर लाइंग इन द सेम एक्सिस. अगर ये आपका है ओमेगा पी, यही आपका ओमेगा पी है, ओमेगा पी इज एंगुलर वेलोसिटी ऑफ प्रिसिशन. ठीक है,
फाइन, तो अगर आपका एक्सिस ही चेंज नहीं कर रहा, तो डेफिनेटली ओमेगा पी विल बी इक्वल टू जीरो, योर ओमेगा पी विल बी इक्वल टू जीरो, एंड गायरोस्कोपिक कपल इज इक्वल टू आई ओमेगा ओमेगा पी. इफ ओमेगा पी इक्वल टू जीरो, योर कपल विल बी इक्वल टू जीरो, दैट मीन्स नो गायरोस्कोपिक इफेक्ट, योर फाइनल आंसर विल बी इक्वल टू जीरो. Your final answer will be equal to zero. So it's a very interesting one. Those who have read the question, they'll be taking less than 5 to 10 seconds to solve this particular problem. ठीक है? और जो लोग इसमें कैलकुलेशन करेंगे कि सर ये कैसे करें, आई दे रखा है, ओमेगा दे रखा है, ओमेगा पी भी आपको हल्का से गिवन है, ओमेगा पी भी गिवन है आपको, देखो रोलिंग मोशन, फाइन, बट एक्चुअली इन रोलिंग मोशन ओमेगा पी एंड योर ओमेगा आर लाइंग इन द सेम एक्सिस. ठीक है, सो योर फाइनल आंसर इज इक्वल टू जीरो. चलिए नेक्स्ट प्रॉब्लम. सो दीज वर द क्वेश्चंस फ्रॉम योर सेट वन, दैट इज शिफ्ट वन. बिफोर गोइंग फॉर द नेक्स्ट शिफ्ट सॉल्यूशन, लेट मी क्विकली टेल यू अबाउट अ 50% फ्लैट ऑफ ऑन ग्रेड अप सुपर. तो बेसिकली अगर आप ये कोड यूज करते हो, इफ यू आर सीइंग ऑन द स्क्रीन मेरे सर के साइड में, इफ यू आर यूजिंग अ कोड ऑफ FEB50, देन यू विल बी गेटिंग फ्लैट 50% ऑफ ऑन द MRP. ठीक है, सो मेक श्योर जिन्होंने अभी तक ग्रेड अप सुपर के मेंबर नहीं बने हैं, दे कैन गो विद दिस ग्रेड अप सुपर एंड यू विल बी गेटिंग डायरेक्ट एक्सेस एंड विद अ 50% फ्लैट ऑफ. सो फॉर एक्सप्लेनिंग दिस इन डिटेल, लेट मी शो यू अ वेरी सिंपल एग्जाम्पल. लेट सपोज यू आर गोइंग फॉर लेट से 6 month subscription. Okay, let's say the MRP is 20,000. If you are using this code of F50, you'll be getting offer price at 10,000. 36 ka aadha, 18, 56 ka aadha, 28. So only thing you have to do is go with this coupon code, that is F50, and be getting a super subscription as per your need. That means you'll be getting the access of ESE course, you'll be getting the access of GATE course, and if any notification is coming and if any practice session is required, definitely we'll be going with that PSU practice sessions also. Okay, only for the grade up super aspirants. Chaliye. So I hope so. अब मैंने आपको बताया भी था, grade up super के member अगर आप फेब महीने में बनते हो, there's a probability that you will be getting a chance to win a laptop, a mobile phone, your smartwatch and a two wheeler. Okay, so let's see a video that will be clarifying your doubt. So I hope so. You have seen the video. Now let's go with shift 2 problems. अब shift 2 के question देखते हैं. Shift 2 में theory machines के बहुत questions आए थे and very basic questions. Now this is a very interesting problem. Now never in GATE examination they have asked a question like this. Basically they are checking the concept of incident center. Question में क्या पूछा है? Whether the PQRSTU are the ICs of this mechanism. Simple है. How many links are there? First of all, count. We're having 1, 2, 3, 4. We're having 4 links. We're having 4 links. Okay. So, number of ICs will be, number of IC will be equal to n into n minus 1 by 2. This is equal to 4 into 3 by 2. That is equal to 6. 6 ICs honge. Theek hai? So, let us go with this is 1, this is 2, this is 3, and this is 4. Fine. So this will be I12, this will be I23, this point will be I34, and this point, the point of contact, because we are having a pure rolling motion. If you see rolling without slip, that is pure rolling, the point of contact mein aapko milega instant center, that will be I your 14. Theek hai? Fine. So I12, 23, 34, or 14 we have located. Theek hai? So next we have to calculate 13. So I13 कैसे करेंगे, मैंने आपको मेथड भी बताया था, ड्रॉ सर्कल ऐसे करेंगे, एक शॉर्टकट मेथड भी बताऊंगा इसके बाद. सो दिस इज जॉइन 13. सो 13 इज अ कॉम्बिनेशन ऑफ
1, 2, and 2, 3, and 1, 4, and 4, 3. So 1, 2, 2, 3, 1, 4, and 4, 3. So this intersection point is I13. If I talk about I24 is basically a combination of 1, 2, and 1, 4, 1, 4, and 2, 3, and 3, 4. 1, 2, 1, 4, 2, 3, 3, 4. This point is I24. So basically, all the points resembles the instantaneous center. So your option will be all points P, Q, R, S, T, and U are basically the instant center of the mechanism. Okay? Fine. Are all the ICs of the mechanism. Ek trick aur hai, Kennedy's theorem laga sakte hain. Jaise ki point U hai, aapka relative motion hoga, and we know that if you take, let us about 2, 3. So I1, 2, 2, 3 and 1, 3 will be lying in the same straight line. If you take your 2, 4. So I1, 2, 2, 4 and 1, 4 will be lying in the same straight line. So by that method also we can solve this problem. So your final answer is option B. A very easy question from shift number 2. Next problem, again from shift 2. Bahut hi easy question hai. If you are able to go for elimination process, aapko question easy ho jayega, but we will be directly solving this question. Question kya hai? Hamare paas like gear 2, gear 3, 4, 5, 6, 7. These are gears. And this is basically, we can say this and this, which are seeing this is a wheel. Ye aapka hai wheel. Theek hai? Ye aapka hai wheel. Fine. तो व्हील से कनेक्टेड है और व्हील कनेक्टेड है सेम शाफ्ट्स पे आपका गियर कनेक्टेड है हैविंग नंबर ऑफ टीथ तो हम क्या करेंगे इसमें पहले नंबरिंग करते हैं लेट्स सपोज दिस इज 0 दिस इज 1 दिस इज 2 3 4 5 6 7 ठीक है तो एक्चुअली अकॉर्डिंग टू द प्रॉब्लम आपको n0 गिवन है 2500 rpm इन द एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन अगर आप डायरेक्शन देखें इट इज एंटी क्लॉकवाइज ठीक है तो n1 अगर आपको निकालना होगा बेल्ट ड्राइव में डायरेक्ट फॉर्मुलेशन है n1 by n0 is equal to d0 by we can say d1 fine diameter is given this is d0 and this is d1 so from this we can easily get the value of n1 n1 will be 2500 into d0 is 150 divided by 250 so when you solve it you will be getting 1500 rpm aur ye kitne consideration hoga this is also in anti clockwise bell drive hai अगर ये एंटी क्लॉकवाइज तो आपका व्हील 2 भी एंटी क्लॉकवाइज सो n1 इज इक्वल टू 1500 आरपीएम इन इन एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन ठीक है चलिए n1 एंड n2 आर माउंटेड इन द सेम शाफ्ट n1 एंड n2 आपके सेम शाफ्ट में है तो n1 इज इक्वल टू n2 इज इक्वल टू 1500 आरपीएम इन एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन चलिए अब गियर 2 एंड गियर 3 आर इन मेश मैं आपको यहां पे नंबर ऑफ टीथ्स लिख देता हूं T2 is equal to 18, T3 is equal to 44, T4 is equal to 15, T4 is equal to 15, T5 is equal to 33, and T6 is equal to 36, and T7 is equal to 16. Okay? This is given in the problem. Fine. अब हमने निकाल लिया n1 is equal to n2 अब 2 और 3 आर एक्सटर्नल मेशिंग सो डेफिनेटली n3 आप निकाल सकते हो सो n3 विल बी इक्वल टू n2 into t2 by t3 तो यहां से जब मैंने निकाला वैल्यू आई हैव ऑलरेडी कैलकुलेटेड फॉर यू गाइस फॉर सेविंग टाइम दिस विल बी गेटिंग 613.64 rpm और दैट विल बी इन क्लॉकवाइज डायरेक्शन क्यों क्योंकि n2 इज एंटी क्लॉकवाइज सो 3 विल बी क्लॉकवाइज एंड आल्सो 3 and 4 are compound gear, so we can say N3 is equal to N4 is equal to 613.64 RPM in clockwise direction. ठीक है, अब 4 and 5 are external meshing. ठीक है, 4 and 5 are external meshing, so I can say N4, one second, let me check, everything is perfect, right? ये कुछ हमारा अब ठीक है हाँ एक्चुअली व्हाट हैपेंड जो लिखा था दैट वाज कॉन नो वरीज आई कैन राइट वन मोर टाइम सम एरर इनकमिंग चलिए एक मिनट वन सेकंड गाइस कंट्रोल पी या
second. N3 is equal to, N3 is equal to N2 into T2 by T3, and that is comes out to be 613.64 RPM in clockwise. Okay, and N3 and N4 are compound gears, so this is also equal to N4. Okay, fine, because since they are compound gears, ठीक है, सेम शार्प में माउंटेड है. अब फोर एंड फाइव आर एक्सटर्नल मशीन, सो इफ आई वांट टू कैलकुलेट एन फाइव, सो एन फाइव इज इक्वल टू एन फोर इंटू टी फोर बाई टी फाइव, यही होगा. और एन सिक्स, क्योंकि देखो इफ आई एम एबल टू कैलकुलेट एन सिक्स, एन सिक्स विल बी इक्वल टू एन सेवन, एन सिक्स विल बी इक्वल टू एन सेवन. वाई? बिकॉज दीज आर कंपाउंड गियर. हमें निकालना क्या, डायरेक्शन रोटेशन ऑफ गियर सेवन. अगर हमने एन सिक्स निकाले दैट विल बी इक्वल टू एन सेवन, तो एन सिक्स विल बी इक्वल टू N6 will be equal to N5, or 6 and 5 are external meshing. Ye dekhiye. So N5 into T5 by T6. N5 ki value yahan place karenge. So this will be N4 into T4 by T5 into T5 by T6. So this get cancelled out. So ultimately what we are having, N6 is equal to N4 into T4 by T6. ठीक है, तो सॉल्व करेंगे. N4 कितना है, 613. T4 कितना है आपका, 15. और T7 कितना है, 16. सो दिस इज 36. सो अल्टीमेटली यू विल बी गेटिंग N6 इक्वल टू 255.68 RPM. डायरेक्शन देखते हैं. देखो N3 इज एंटी क्लॉकवाइज, N3 सॉरी N3 इज क्लॉकवाइज, N3 इज क्लॉकवाइज, दिस विल ऑल्सो बी क्लॉकवाइज, दिस विल बी एंटी क्लॉकवाइज, दिस विल बी clockwise. So option C and D can be eliminated, and correct answer is option A. So आपका N7 will be equal to N6 will be equal to 255.68, and the direction will be in the clockwise direction. So your final answer is option A. बहुत अच्छा question था theory machine का जो इस साल पूछा था. ठीक है, इसमें आपका direct concept check हुआ है. Fine, of the gear train. आपको बताया भी था gear train में questions आते हैं, और हमने बहुत सारे क्वेश्चन सॉल्व भी किए थे अबाउट द कंपाउंड ऑल्सो. एपिसाइकिल भी हमने किया था, बट एपिसाइकिल नहीं पूछा गया. नॉट टू वरी, दे हैव आस्क्ड फ्रॉम द कंपाउंड. ठीक है, चलिए नेक्स्ट प्रॉब्लम. फ्लाई व्हील, वन ऑफ द इंपॉर्टेंट टॉपिक एंड इंटरेस्टिंग वन. क्वेश्चन पढ़ते हैं. द टॉर्क प्रोवाइडेड बाय एन इंजन इज गिवन एज, टी आपको गिवन है एट एनी क्रैंक रोटेशन इक्वल टू 12,000 प्लस 2500 साइन 2 थीटा. ठीक है, मीन स्पीड एन आपको गिवन है, एन इज इक्वल टू 200 आरपीएम. सी एस भी गिवन होगा. ओके, सी एस इज गिवन एज प्लस माइनस 0.5, सो आई कैन से दिस इज इक्वल टू 1%, दैट इज इक्वल टू 0.01. तो दिस इज द वैल्यू ऑफ सी एस. ध्यान रखिएगा, दिस इज प्लस माइनस, दैट इज व्हाई आई एम यूजिंग इनटू 2, दैट इज 1%, 0.01. कैलकुलेट द मिनिमम मास मोमेंट ऑफ इनर्शिया ऑफ द फ्लाई व्हील. एक्जैक्टली वी हैव टू कैलकुलेट द वैल्यू ऑफ आई. आपको आई निकालना है. कैसे निकालने, फर्स्ट ऑफ ऑल ये क्वेश्चन आपका कंप्लीट कंसेप्ट चेक करता है ऑफ द फ्लाई व्हील. ठीक है, तो फर्स्ट स्टेप विल बी कैलकुलेशन ऑफ द वर्क डन. पहले हम निकालेंगे वर्क डन. वर्क डन कैसे निकालेंगे, वर्क डन इज इक्वल टू टी डी थीटा. ठीक है, 0 to. अब मुझे ये बताना है कि साइकिल टाइम कितना होगा. आप देखिए, वी आर हैविंग 2 थीटा, सो 2 थीटा का साइकिल टाइम कितना, दैट इज इक्वल टू पाई. सो आई कैन डायरेक्टली से द साइकिल टाइम विल बी इक्वल टू पाई, पाई रेडियन, पाई रेडियन. ठीक है, सो दिस इज 0 to π. जब मैंने इंटीग्रेट किया, व्हेन यू इंटीग्रेट दिस विल बी गेटिंग 12,000 π न्यूटन मीटर. दिस इज द वर्क डन. ठीक है, वर्क डन निकाल लिया. अब मीन टॉर्क कैसे निकालेंगे, वी नो दैट. लेट मी हाइड माय स्क्रीन. मीन टॉर्क इज इक्वल टू वर्क डन डिवाइडेड बाय साइकिल टाइम. सो योर मीन टॉर्क कम्स आउट टू बी 12,000 न्यूटन मीटर. ठीक है, मीन टॉर्क आपका आ गया 12,000 न्यूटन मीटर. अब मीन टॉर्क 12,000 आपका वेरिएशन है, ऐसा आपको निकालना है.
मास मोमेंटम। सो बेसिकली अगर आपको मैक्सिमम फ्लक्चुएशन अगर आप निकाल लेते हो तो वहां से आई ओमेगा स्क्वायर सी एस से में निकल जाएगा। अब मैक्सिमम फ्लक्चुएशन कैसे निकालें? मैक्सिमम फ्लक्चुएशन आप तभी निकाल पाओगे अगर मुझे पॉइंट पता चले जहां पर आपका फ्लक्चुएशन स्टार्ट होता है। सो बेसिकली अगर मैं इस ग्राफ को प्लॉट करूं, इफ आई प्लॉट दिस ग्राफ, ठीक है, तो ये आपका हो गया मीन टॉर्क, दिस इज योर टी मीन, दिस इज योर टी मीन, ये आपका टॉर्क है, ये आपका थीटा है, फाइन, एंड दिस टी मीन बेसिकली इज इक्वल टू 12,000 न्यूटन मीटर, ये आपका जो है 12,000 न्यूटन मीटर है, और आपका साइन कर्व है, साइन कर्व है तो कुछ ऐसा होगा आपका, ठीक है, और ये हो जाएगा जीरो, ये हो जाएगा, निकालना है, ये निकालना है। अब बेसिकली मेरे को निकालना ये है कि किस किस पॉइंट्स पे आपका जीरो आ रहा है। तो अगर मैं टी इज इक्वल टू टी मीन करूं, मेरे को एक्चुअली ये पॉइंट्स पता चल जाएंगे जहां पर टी इक्वल टू टी मीन है, बिकॉज दिस इज नॉट टी एक्चुअल, दिस इज टी एक्चुअल, ठीक है। तो इफ आई मेक टी इज इक्वल टू टी मीन, तो मेरे को क्या मिल जाएगा, थीटा की वैल्यू जहां पे टी इज इक्वल टू टी मीन है, और टी कितना है 12,000 प्लस 2500 साइन 2 थीटा इज इक्वल टू 12,000। तो यहां से मेरे को साइन 2 थीटा इज इक्वल टू 0, तो थीटा क्या होगा 0 एंड पाई बाय 2, ठीक है, 0 एंड पाई बाय 2, क्योंकि 0 से पाई के बीच में साइकिल टाइम है, सो आई कैन से 0 0 पाई बाय 2 एंड पाई, ये आपके तीन वैल्यूज होंगी, ठीक है, फाइन। तो बेसिकली मेरे को फ्लक्चुएशन निकालना है, तो भाई हम डायरेक्टली 0 टू पाई बाय 2 के बीच में अगर मैं मैक्सिमम फ्लक्चुएशन निकाल दूं, दैट विल बी योर इक्वल टू आई ओमेगा स्क्वायर सी एस, सो आई कैन से डेल्टा ई इज इक्वल टू टी माइनस टी मीन इन टू डी थी थीटा फ्रॉम 0 टू पाई बाय 2। सो टी इज 12,000 माइनस सॉरी प्लस 2500 साइन 2 थीटा माइनस 12,000 इन टू डी थी थीटा फ्रॉम 0 टू पाई बाय 2, ठीक है। तो दिस कम्स आउट टू बी, ये आपका वैल्यू आएगा 2500 माइनस कॉस 2 थीटा बाय 2 फ्रॉम 0 टू पाई बाय 2, ठीक है। सो व्हेन यू सॉल्व इट विल बी गेटिंग मैक्सिमम फ्लक्चुएशन ऑफ एनर्जी कम्स आउट टू बी 2500, इट विल बी 2500 इनटू 2 बाय 2 व्हिच कम्स आउट टू बी 2500, ठीक है, फाइन, दिस इज द मैक्सिमम फ्लक्चुएशन। अब इसको इक्वेट कर देंगे आई ओमेगा स्क्वायर सी एस, सो डेल्टा ई इज इक्वल टू आई ओमेगा स्क्वायर सी एस, तो यहां से आई निकल जाएगा, दिस इज 2500 डिवाइडेड बाय मोमेंट ऑफ इनर्शिया इज डायरेक्टली गिवन, आई वैल्यू आपको गिवन, अच्छा आई आपको निकालना है, आई आपको निकालना है, ओमेगा आपको गिवन है 200 आरपीएम, सो दिस विल बी 2 पाई इंटू 200 बाय 60 होल स्क्वायर इंटू 0.01, ये 1% था, सो व्हेन यू सॉल्व इट यू विल बी गेटिंग 570 केजी मीटर स्क्वायर, एग्जैक्टली आपके पास वैल्यू आएगी 570 केजी मीटर स्क्वायर, ठीक है, फाइन, क्लियर। सो द आंसर फॉर दिस विल बी 570, क्योंकि नियरेस्ट इंटीजर बोला है, तो एक्चुअली वैल्यू आती है 569.4 समथिंग, सो नेक्स्ट पॉसिबल वैल्यू विल बी 570, ठीक है, क्लियर। सो द करेक्ट आंसर इज 570 केजी मीटर स्क्वायर। बहुत अच्छा क्वेश्चन था फ्लाईव्हील का, आई होप सो दिस इज क्लियर, एक एक स्टेप करके आपको मैंने समझा दिया ताकि कोई दिक्कत ना हो, अगर कोई दिक्कत आती है यू विल बी गेटिंग द पीडीएफ ऑफ दिस पर्टिकुलर सेशन, आप डायरेक्टली उसमें देख सकते हो। अगला क्वेश्चन, ये बहुत ही बेहतरीन क्वेश्चन था, फ्रॉम द वाइब्रेशन आइसोलेशन, वी आई में से था, ट्रांसमिसिबिलिटी। क्वेश्चन पढ़ते हैं, अ मशीन ऑफ मास 100 केजी सब्जेक्टेड टू एक्सटर्नल हार्मोनिक मोशन, तो आपके पास मास दे रखा है, यहां लिखते हैं, ऊपर लिखते हैं मास इज इक्वल टू 100 केजी एंड ओमेगा इज इक्वल टू 40 रेडियन पर सेकेंड, 40 रेडियन पर सेकेंड है, ठीक है। तो उसने दो कॉम्बिनेशन लिया है, एक्चुअली देखा जाए आपके पास चार कॉम्बिनेशन है, डिजाइनर ने चार कॉम्बिनेशन लिया है, 640 किलो न्यूटन, दो स्टिफनेस के कॉम्बिनेशन है 640 एंड 22.5 एंड जीटा के दो कॉम्बिनेशन, सो टोटल मिला के चार कॉम्बिनेशन है। आपको बताना है ascending order of the force transmitted to the foundation, basically अगर आपको याद होगा transmissibility is equal to ft by fo, ठीक है, यही होता है, ठीक है, ft by fo, fine। अगर मुझे
ट्रांसमिसिटी की वैल्यू ज्यादा है, मतलब ज्यादा फोर्स ट्रांसमिटेड, ट्रांसमिशन की वैल्यू जितनी कम है उतना कम फोर्स ट्रांसमिटेड। तो आपको बेसिकली हर एक केस के लिए आपको निकालना है ट्रांसमिसिबिलिटी, ठीक है। अब अगर आप एक एक केस से निकालोगे तो भैया चार पेज का सोल्यूशन होगा, ऐसा नहीं करना, ऐसा सोल्यूशन नहीं करना। आपको हमारे पीडीएफ में मिल जाएगा चार पेज का सोल्यूशन, आप वहां रेफर कर सकते हैं। बट इस सेशन में आपको मैं बताऊंगा स्मार्ट ट्रिक, ठीक है। सिंपल है, आपको के दे रखा है, ठीक है, मास दे रखा है, तो क्या मैं इस कॉम्बिनेशन के लिए ओमेगा निकाल लेता हूं। सो फर्स्ट कॉम्बिनेशन के लिए ओमेगा निकालते हैं, लेट मी हाइड माय स्क्रीन, जिसका के वैल्यू है 640 किलो न्यूटन पर मीटर। तो इसके लिए ओमेगा इन क्या होगा, अंडर रूट के, बिकॉज मास इज कांस्टेंट, के बाय एम, ठीक है। तो 640 किलो न्यूटन तो इंटू 10^3 करके व्हेन यू कैलकुलेट इट इज कमिंग आउट टू बी 80 रेडियन पर सेकेंड। तो ओमेगा बाय ओमेगा एन कितना होगा, दैट इज इक्वल टू 40/80, दैट इज इक्वल टू 0.5। तो बेसिकली इस पर्टिकुलर केस के लिए ओमेगा बाय ओमेगा एन इज इक्वल टू 0.5। चलिए 3-4 केस देखते हैं। 3-4 केस के लिए केस नंबर 2, के कितना है 22.5 किलो किलो न्यूटन पर मीटर। ओमेगा एन निकालेंगे अंडर रूट के बाय एम, के बाय एम, तो ये वैल्यू आपका आएगा 15 रेडियन पर सेकेंड, ठीक है। तो ओमेगा बाय ओमेगा एन वैल्यू कितनी आएगी, ओमेगा बाय ओमेगा एन वैल्यू आएगी 2.67। तो इसके लिए ओमेगा बाय ओमेगा एन वैल्यू आ रही है 2.67। अब हम क्या करते हैं, ग्राफ में जाते हैं, ग्राफिकली इसको सॉल्व करेंगे, ना कि न्यूमेरिकली, ठीक है। अगर मैं ग्राफ को प्लॉट करूं, बहुत ही, मैंने आपको हमेशा बोलता हूं वाइब्रेशन आइसोलेशन और मैग्निफिकेशन फैक्टर दोनों का ग्राफ आपको पता रहना चाहिए। क्वेश्चंस बहुत बार ऐसे पूछे जाते हैं ग्राफ से, ठीक है। दिस इज ओमेगा बाय ओमेगा एन, ओमेगा बाय ओमेगा एन, ये आपका दो जगह आपका बेसिकली वन होता है ट्रांसमिसिबिलिटी, वन इज इक्वल टू जीरो, दूसरा होता है रूट टू, ठीक है। वन इज जीरो एंड सेकेंड इज रूट टू। चलिए तो ग्राफ को प्लॉट करते हैं, ये है आपका और यहां पर मान लीजिए जीरो, सॉरी ओमेगा बाय ओमेगा इज इक्वल टू वन, रेजोनेंस। तो ये आपका है जब आपका जीटा इज इक्वल टू होता है जीरो, दैट इज बेस्ट आफ्टर रूट टू, ठीक है, फाइन। चलिए अब मैं आपको एक और इसमें दो ले लेते हैं, ठीक है, ये यहां पर आएगा और एक यहां पे और ले लेते हैं, ठीक है। अच्छा दूसरा कलर लेता हूं, सो दैट वी कैन डिस्टिंग्विश बिटवीन द वैल्यूज। ब्लू हो गया, ये हो गया, एक ले लेते हैं पर्पल ले लेते हैं, चलिए, ठीक है। तो ये ऊपर से लेते हैं और ये ऐसा गया और ये ऐसा गया। चलिए अब जो ये वैल्यू है, दिस इज फॉर जीटा इज इक्वल टू, देखो ये तो होगा जीटा इज इक्वल टू जीरो के लिए, ये जो ब्लू वाली लाइन है, दिस बेसिक रिजेंबल्स ऑफ जीटा इज इक्वल टू जीरो, और जो ये वाली लाइन है, पर्पल वाली लाइन है, दिस रिजेंबल्स ऑफ जीटा इज इक्वल टू 0.07, क्योंकि आपको दो वैल्यूज गिवन है 0.07 और 0.7। और जो ब्लैक लाइन है, लेट अस सपोज दिस इज इक्वल टू जीटा इज इक्वल टू 0.7। अब चार कॉम्बिनेशन है, जब ओमेगा बाय ओमेगा इन रूट टू से ज्यादा होता है, ओमेगा बाय ओमेगा इन रूट टू से ज्यादा होता है, जितना कम डैम्पिंग उतना अच्छा होता है, जितना कम डैम्पिंग उतना अच्छा होगा, ठीक है। और जब रूट टू से कम होगा, जितना कम डैम्पिंग उतना डिफिकल्ट होगा आपके मशीन्स के लिए, इतना ज्यादा फोर्स ट्रांसमिट होगा। तो हमारे केस में देखिए, एक केस में ओमेगा बाय ओमेगा इज इक्वल टू 0.5, मतलब रूट टू से कम। तो उस केस में अगर मैं जीटा कम रखूंगा तो वो ज्यादा फोर्स ट्रांसमिट करेगा, तो डेफिनेटली आपका टू वाला केस जीटा कम है, तो आप कोई सभी वैल्यू जहां पर 0.5 हो, जहां पर 0.5 हो, मान लीजिए यहां पर है 0.5, तो इसके करस्पॉन्डिंग अगर मैं प्लॉट करूं 0.5, थोड़ा और इधर कर लेते हैं इसको, थोड़ा और मैं उधर कर लेता हूं, सो दैट यू आर नॉट हैविंग एनी कंफ्यूजन इन दिस पर्टिकुलर केस, ठीक है। अब ठीक है, अब ठीक है भाई लोग, यस और नो, यस आई थिंक सो इट इज करेक्ट। चलिए ये मैंने थोड़ा पॉइंट डिस्टिंग कर लिया, ठीक है, चलिए रेड मार्क कर लेते हैं। अब 0.5 यहां कहीं होगा, 0.5 यहां कहीं होगा,
ठीक है, तो जितना जीटा कम होगा उतना उसका ट्रांसमिसिविटी ट्रांसमिसिबिलिटी बढ़ेगा। तो ये आपका है 0.07, ये 0.07 ये मान लीजिए टू, दिस इज टू, ठीक है, और ये है वन, ये मान लीजिए वन, ठीक है। तो मैंने यहाँ पर प्लॉट कर दिया, दिस इज 0.2, दिस इज 0.1, ठीक है, फाइन। चलिए अब इसकी बात करें, जब 2.67 तो रूट टू से ज्यादा ही है, मान लीजिए दिस इज 2.67, ठीक है, और इसमें जितना कम आपका जीटा होगा उतना कम ई की वैल्यू होगी। तो जीटा कम है तो फोर वाला जीटा कम है, तो फोर वाला जीटा कम है, ये वैल्यू लीजिए, ये आपका हो गया फोर और ये आ जाएगा आपका थ्री। आपको क्वेश्चन में क्या पूछा, देखो और ये क्या होता है, दिस इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू द ट्रांसमिटेड फोर्स, तो जितना ज्यादा ई उतना ज्यादा ट्रांसमिटेड फोर्स। आपको इंक्रीजिंग ऑर्डर में ट्रांसमिटेड फोर्स को लिखना है, तो सबसे कम कौन सा होगा, फोर, ठीक है, सबसे कम होगा फोर, फिर उसके बाद होगा थ्री, फिर होगा वन, फिर होगा टू, देन ऑर्डर विल बी 4 3 1 2, 4 3 1 2, सो ऑप्शन बी इज अ करेक्ट आंसर, ठीक है। अगर आपको सेकंड मेथड से करना है, सेकंड मेथड क्या होगा, हर एक केस के लिए आप ट्रांसमिसिबिलिटी लगाओ निकालोगे, ट्रांसमिट निकालने का फॉर्मूला आपको दिखा देता हूं। ट्रांसमिसिबिलिटी इज इक्वल टू 1 + 2 जीटा ओमेगा बाय ओमेगा एन होल स्क्वायर अंडर रूट ऑफ दिस डिवाइडेड बाय अंडर रूट ऑफ 1 - ओमेगा बाय ओमेगा एन होल स्क्वायर प्लस 2 जीटा ओमेगा बाय ओमेगा एन होल स्क्वायर, ठीक है। ये फॉर्मूले से भी आप कर सकते हो, आपका वैल्यू वही आएगा, सॉल्यूशन वही आएगा, बट स्मार्ट वर्क करना है, बिकॉज द मोर यू आर डूइंग द स्मार्ट वर्क दैट विल बी इफेक्टिव फॉर अंडरस्टैंडिंग। और IIT बॉम्बे ने क्वेश्चन इसलिए सेट किया था ताकि आपको इस ग्राफ के बारे में नॉलेज हो, ग्राफ के बारे में नॉलेज जीरो है तो भूल जाओ, क्वेश्चन नहीं होगा, फाइन। सो फ्रॉम दिस यू हैव अंडरस्टूड, योर आंसर इज ऑप्शन बी। अगला क्वेश्चन करते हैं, बहुत अच्छा क्वेश्चन था ये। अगला क्वेश्चन वाइब्रेशन का क्वेश्चन है, बहुत इजी क्वेश्चन है, ठीक है, ऑलरेडी हमने लाइव सेशन में भी इसमें सॉल्व किया था, ठीक है, तो जल्दी से करते हैं। मान लीजिए रेडियस आर है और हमने एक थीटा लिया, ये आपका क्या है, डिस्प्लेसमेंट एक्स, आई कैन से एक्स इज इक्वल टू आर इंटू थीटा, एक्स इक्वल टू आर इंटू थीटा, ठीक है। टोटल एनर्जी वाला कंसेप्ट लगाएंगे आपका, एनर्जी मेथड लगाएंगे इसमें, ठीक है, विल बी यूजिंग एनर्जी मेथड, एनर्जी मेथड लगाएंगे, टोटल एनर्जी निकालते हैं। टोटल एनर्जी विल बी इक्वल टू हाफ के एक्स स्क्वायर प्लस हाफ एम वी स्क्वायर, मतलब एक्स डॉट स्क्वायर प्लस हाफ आई ओमेगा स्क्वायर, यही होगा, ठीक है। चलिए एक्स इज इक्वल टू आर थीटा है तो एक्स इज आर थीटा पुट कर देते हैं, दिस इज हाफ के आर स्क्वायर थीटा स्क्वायर प्लस हाफ, अब एक्स डॉट है सो दिस विल बी एक्स डॉट विल बी इक्वल टू आर थीटा डॉट, ठीक है, आर थीटा डॉट, सो दिस विल बी एम इंटू आर स्क्वायर इंटू थीटा डॉट स्क्वायर प्लस हाफ। अच्छा, मोमेंट ऑफ इनर्शिया इज डायरेक्ट गिवन एस जे, मोमेंट ऑफ इनर्शिया जे में गिवन है, तो हम जे थीटा डॉट स्क्वायर, ठीक है। एनर्जी मेथड क्या बोलता है, टोटल एनर्जी इज ऑलवेज रिमेनिंग कॉन्स्टेंट, सो डिफरेंशिएशन ऑफ दिस विद रिस्पेक्ट टू टाइम इक्वल टू जीरो, तो डिफरेंशिएट करेंगे, दिस इज हाफ, पहला टर्म क्या है आपका, हाफ के एक्स स्क्वायर, सो हाफ इंटू के इंटू आर स्क्वायर इंटू टू थीटा इंटू थीटा डबल डॉट प्लस हाफ एम आर स्क्वायर, तो दिस विल बी हाफ इंटू एम इंटू आर स्क्वायर इंटू टू थीटा डबल डॉट प्लस हाफ जे थीटा डॉट स्क्वायर, हाफ इंटू जे इंटू टू थीटा डॉट इंटू थीटा डबल डॉट इक्वल टू जीरो, तो दो दो हर में से कैंसिल हो जाएगा और थीटा डॉट सब में से आपका निकल जाएगा, ठीक है, फाइन। ये थीटा डॉट होगा, नॉट थीटा डबल डॉट, हाँ थीटा डॉट सब में से कैंसिल आउट होगा, दिस दिस एंड दिस, सो अल्टीमेटली वी आर लेफ्ट आउट विथ के आर स्क्वायर इंटू थीटा प्लस एम आर स्क्वायर थीटा डबल डॉट प्लस जे इंटू थीटा डबल डॉट इक्वल टू जीरो, सो रीअरेंजिंग इक्वेशन सो वी कैन से थीटा डबल डॉट इंटू एम आर स्क्वायर प्लस जे प्लस के आर स्क्वायर थीटा इक्वल टू जीरो, सो आई कैन से थीटा डबल डॉट इज इक्वल टू के आर स्क्वायर डिवाइडेड बाय एम आर स्क्वायर प्लस प्लस जे इंटू थीटा इक्वल टू जीरो। कंपेयरिंग दिस इक्वेशन विद अवर स्टैंडर्ड इक्वेशन दैट इज थीटा डबल डॉट इज इक्वल टू ओमेगा एन स्क्वायर इंटू थीटा इक्वल टू जीरो, तो यहां से ओमेगा एन कितना आया, इज इक्वल टू अंडर रूट ऑफ के आर स्क्वायर डिवाइडेड बाय एम आर स्क्वायर प्लस जे डायरेक्ट,
ठीक है, इसका डायरेक्ट फॉर्मूला भी होता है, सो इफ यू रिमेंबर दैट इट्स बेटर, सो ऑप्शन डी इज अ करेक्ट आंसर. ठीक है, ऑप्शन डी इज अवर करेक्ट आंसर, के आर स्क्वायर बाय जे प्लस एम आर स्क्वायर, ऑप्शन डी इज योर करेक्ट आंसर. अगला क्वेश्चन, लास्ट क्वेश्चन है, वेरी इजी क्वेश्चन फ्रॉम गवर्नर. क्वेश्चन ये पूछा है कि इस पर्टिकुलर डायग्राम में कौन सा स्टेबल है कौन सा अनस्टेबल है. अगर आपको कंट्रोलिंग फोर्स डायग्राम अगर आपको कंसेप्ट पता है तो आप इजीली सॉल्व कर सकते हो, और हमने बहुत बारी प्रॉब्लम सॉल्व भी किया है. तो ये आपको बताता है अनस्टेबल के बारे में. अनस्टेबल के बारे में क्यों? क्योंकि आपका इक्वेशन होता है इट इज इक्वल टू ए आर प्लस बी. ठीक है, फाइन फाइन, ए आर प्लस बी, एफ सी इज इक्वल टू ए आर प्लस बी, दैट इज फॉर अनस्टेबल. This is FC is equal to AR, that is for isochronous. This is for isochronous. And FC is equal to AR minus B. This is for stable. Stable. ठीक है, तो हमारा क्या होगा? R is stable. R is stable. Q is isochronous. Isochronous. And P is unstable. P is unstable. One mark question था. Unstable, isochronous and stable. So P is unstable, Q is isochronous and R is stable. So option A is the correct answer. तो इस तरह से आपने थ्री मशीन्स के एक एक क्वेश्चन को डिस्कस कर लिया, दैट इज फ्रॉम शिफ्ट वन एंड शिफ्ट टू. ये सब क्वेश्चन है शिफ्ट टू के. ठीक है, फाइन. So this is it from my side. I hope all you enjoyed this session from my side. And if I brief you about Vision 2022, हमारे कोर्स लॉन्च हुआ है, that is a batch number 4. Already 3 batches लॉन्च हो चुके हैं. So it's a batch 4 for the Vision 2022. Those who are aiming to crack the exam in the year of 2022. So उनके लिए एक foundation course है, जिसमें जिन बच्चों, this is very ideal course for third year and we can say second year. Second and third year के लिए बहुत ही ideal course है, ताकि आप लोग का बेसिक रेडी हो जाए, बेस रेडी हो जाए. हाँ, फाइनल ईयर भी डेफिनेटली दे कैन गो फॉर दिस, बट आई वुड रादर प्रेफर सेकंड एंड थर्ड ईयर, बिकॉज ये आपका फाउंडेशन कोर्स होगा. ठीक है, सो यू कैन गो फॉर दिस. यू विल बी हैविंग 950 प्लस ऑफ आवर्स ऑफ लाइव क्लासेस. प्रैक्टिस क्वेश्चन सबसे इंपॉर्टेंट फीचर है, 10,000 प्लस प्रैक्टिस क्वेश्चन. मॉक टेस्ट विल बी प्रोवाइडेड, चैप्टर वाइज स्टडी नोट्स. इफ यू आर हैविंग एनी डाउट, आप इस नंबर पे कॉल कर सकते हैं, दैट इज 965052904. Okay, so these are the grade up achievers who has secured with single and double digit rank in 2020. So this is it from my side, and grade up super ka member banne se you'll be getting all the access to all the live courses, that is your vision course. Okay, soon after in the month of May or June we'll be having your target, then gear up, then rank up. So all these courses will be very beneficial for all the GATE aspirants. Along with that, we'll be getting a complimentary green card which comprises of all the question banks for the GATE and ESE. Okay, so thank you guys for joining with me. I hope you all enjoyed this session. और आपको अगर इसका PDF चाहिए, आपको description में एक link होगा Telegram channel का. There I'll be providing you this particular PDF where you can cross verify any doubt if you're having. Okay, so thank you guys. Bye bye. Take care. Stay safe. This is Suraj Gopi signing off. You need to prep smart and stay with Grade Up for better preparation. Thank